खर्राटे आना आज एक कॉमन समस्या है, चाहे वो पुरुष हो या महिलाएं। इसके कारणों में जो सबसे बड़े कारण है वो है नाक का बंद होना, धूम्रपान और शराब का सेवन करना, मोटापा, पीठ के बल लेट के सोना या मुंह खोल के सोना। और जो इसके उपायों में सबसे अच्छा उपाय है, उसमें आपको क्या करना है, आपको देसी गाय का घी लेना है और उसको आपको रात को सोने से पहले अपने दोनों नाकों में 2-2 बूंद डाल के आपको सो जाना है। और ये प्रक्रिया आपको 15 से 20 दिन लगातार करनी है। इससे आपकी खर्राटे संबंधी समस्या ही दूर नहीं होगी, बल्कि आपको गहरी और अच्छी नींद आएगी। तो इसका आप अभ्यास जरूर करें और इस समस्या से निदान पाएं।